अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम गाइस टू माय चैनल दैट इज़ यूनिवर्स अवेयरनेस। आज की वीडियो का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया कि इंस्टाग्राम की रील अपलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो प्रॉब्लम होती क्या है कि आपने पूरी साउंड की प्रॉब्लम होती है। साउंड पे आपने वीडियो क्रिएट कर ली, इंस्टाग्राम पे रील क्रिएट बना ली है। अब साउंड अगर आप इंस्टाग्राम का साउंड यूज़ करें, अपना कोई साउंड ले लें, तो मसला साउंड पर आता है कि ना इंस्टाग्राम पे आपने साउंड पूरी बन गई है, साउंड आ रहा है, आपने ड्राफ्ट में भी सेव कर ली, लेकिन जब आप इंस्टाग्राम पे अपलोड कर रहे हैं तो साउंड गायब, मतलब साउंड आ ही नहीं रहा। तो मसला क्या होता है कि कभी कभी आपने इंस्टाग्राम के साउंड पे बना लेते हैं, कभी कभी आप अपना साउंड लेते हैं, अपना साउंड देते हैं। तो मसला ये होता है कि आपने दूसरे का साउंड यूज़ किया है, तो ये दिक्कत यहाँ आती है। इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आप सबसे पहले तो ये प्रॉब्लम होती है कि आप इंस्टाग्राम का आपका अपडेट नहीं है। किसी किसी को तो यूज़ ऑडियो का भी ऑप्शन नहीं आता है। सबसे पहले तो आप प्ले स्टोर में जाके ये देखें, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम पेश आ रही है तो आप इंस्टाग्राम को जाके सबसे पहले जाकर ना उसको अप टू डेट कर लें। कभी कभी होता है कि ना हमारा जो इंस्टाग्राम का वर्जन है वो आउटडेटेड हो जाता है, तो हमें अपडेट करना पड़ता है। अगर आपके यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो अपडेट कर लें, अदरवाइज़ मेरा अप टू डेट है तो इस वजह से ओपन का ऑप्शन आ रहा है। और कभी कभी ये भी प्रॉब्लम होती है कि आप इसको इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल करें फिर वापस से री इंस्टॉल कर लें, तो भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाते हैं। अगर फिर भी नहीं हो रहे हैं तो मैं आपको इसका प्रोसेस बता देती हूँ। इंस्टाग्राम में जाएंगे, मैं आपको बताती हूँ। आप रील्स के अंदर जाएं, वॉइस कम कर लेती हूँ, कॉपीराइट का मसला आएगा। अब आप कोई भी रील ले लेते हैं, जैसे मैं ले लेती हूँ ये वाली रील ले लेती हूँ। ठीक है, ये वाली रील ले लेती हूँ मैं। इस पे क्लिक करूँगी और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं सेव ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है और यूज़ ऑडियो का। सबसे पहले तो आप इस ऑडियो को ना सेव कर लें। ठीक है, मैंने कर लिया है सेव। अब मुझे इसी ऑडियो पे, इसी सॉन्ग पर ना एक क्रिएट करनी है रील। तो अब यूज़ ऑडियो में जाकर ना, ठीक है, ये रील क्रिएट कर ले। अब मैं रील क्रिएट कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करूँगी और यहाँ से मैं रील क्रिएट कर लूँगी। 7 सेकंड की है। जो जल्दी मैं रील क्रिएट करती हूँ और फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि क्या करना है। आपको ऊपर एरो का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप इसको सेव करें। और इसका मैं आपको सही तरीका बता रही हूँ कि आपकी ऑडियो डिस्ट्रैक्ट नहीं होगी, ऑडियो ख़त्म नहीं होगी, मतलब साउंड ख़त्म नहीं होगा। हमने यहाँ से इसको कर लिया है सेव। ठीक है, प्रोसेसिंग हो रही है, हम इसको सेव कर लेंगे। उसके बाद आप क्या करें, आप वापस से बैक आ जाएं। ठीक है, बैक आ जाएं, डिस्कार्ड वीडियो कर दें, क्योंकि हमने सेव तो ऑलरेडी कर लिया गैलरी में। ठीक है, अब यही वाला साउंड था, हम इसको वापस से यूज़ ऑडियो करेंगे। अगेन आप यूज़ ऑडियो करें। और अब आपने गैलरी में जो पहले वीडियो क्रिएट की थी, जिस इसी ऑडियो पे जो वीडियो रिकॉर्ड की थी, रील क्रिएट की थी, आप उसको गैलरी में से ले लें। लाइक देख सकते हैं 7 सेकंड की मैंने ये वाली करी थी। अब मैं इसको कर लेती हूँ और इसको ऐड करती हूँ और यहाँ पे साउंड आ जाएगा। तो इस तरह भी ये साउंड आ जाएगा। ये बहुत अच्छा प्रोसेस है। इस तरह भी आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो सकती है। अगर अभी भी आपका साउंड डिस्ट्रैक्ट हो रहा है तो मैं आपको एक और प्रोसेस बता देती हूँ। वैसे ये वाला ना 99% इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आप क्या करें, आप इंस्टाग्राम के अकाउंट पे जाके रिपोर्ट कर दें। आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है आप इंस्टाग्राम पे जाके रिपोर्ट कर सकते हैं। आपको नीचे राइट बॉटम में अपनी प्रोफाइल का आइकन दिख रहा होगा, हम उस पर क्लिक करेंगे। राइट टॉप कॉर्नर पर 3 लाइन्स है, वहाँ जाएंगे, सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाएंगे और हेल्प में जाके रिपोर्ट अ प्रॉब्लम कर देंगे। आपको इंस्टाग्राम से जो भी प्रॉब्लम होती है ना, आप डायरेक्ट जाके ना रिपोर्ट अ प्रॉब्लम कर दें। हमें रिपोर्ट अ प्रॉब्लम करनी है, रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे क्लिक करेंगे। ठीक है, ये रिपेयरिंग हो रही है। जो मैं आपको लिखूँगी ना, आप ना उसको सिंपली स्क्रीनशॉट ले लिएगा या फिर ना वही कॉपी कर लेगा। मैं वैसे ना डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप सिंपली इसको कॉपी कर लेगा। मैंने क्या लिखा है, हाई टीम इंस्टाग्राम, माई इंस्टाग्राम ऐप इज़ अप टू डेट एंड डन एवरी पॉसिबल सेटिंग दैट कैन अवेल साउंड इन रील्स आफ्टर अपलोडिंग, प्लीज़ हेल्प मी टू फिक्स दिस इशू, थैंक्स। आप ये लिखेंगे और ये सेंड कर देंगे, तो विदिन 24 to 48 आवर्स आप इंस्टाग्राम टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर देगी। आपको अपडेट का एक पॉपअप सेंड करेगी। तो इस तरह आप इससे ये प्रोसेस था। छोटी सी वीडियो थी। हो आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि नए आने वाले वीडियो आप तक पहुंच जाए। थैंक यू गाइस, अल्लाह हाफिज़, कीप वॉचिंग।